हेलो डियर फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू SS डिवाइन स्कूल। डियर फ्रेंड्स, टुडे वी आर गोइंग टू लर्न संस्कृत इन 7th स्टैंडर्ड इंग्लिश मीडियम। डियर फ्रेंड्स, इन लास्ट लेक्चर वी हैव सीन चित्रपदानी वन। इन चित्रपदानी वन वी लर्न्ड अकारांत पुरलिंग, इट मीन्स मैस्कुलाइन जेंडर नेम एंडिंग इन अ। ओके, सो टुडे वी विल लर्न चित्रपदानी टू। हियर इन चित्रपदानी टू there are some words that are feminine gender ending in a, e or e. So let us understand it properly. तो dear friends, पहले मैं उसको पढ़ूंगी उसके English meaning के साथ, फिर बाद में जब मैं आपको बोलती हूँ कि now repeat it, तो आपको मेरे साथ उसको बोलना है। ओके, तो start करते हैं। नौका means boat. नौका means boat. Now repeat it. Nauka means boat. Then Sammarjini means broom. Sammarjini means broom. Now repeat it. Sammarjini means broom. Then Randrika means punch. Randrika means punch. Repeat it. Randrika means punch. Then Mapika means ruler. Mapika means ruler. Repeat it. Mapika means ruler. Now Yojini means stapler. Yojini means stapler. Now repeat it. Yojini means stapler. Now Patrapetika means post box. Patrapetika means post box. Now repeat it. Patrapetika means post box. Patrapetika means post box. Patrapetika means post box. Now squirrel means Vrukshashayika means squirrel. Vrukshashayika means squirrel. Repeat it. Vrukshashayika means squirrel. Agnipetika means matchbox. Agnipetika means matchbox. Repeat it. Agnipetika means matchbox. Now Nisrenihi means ladder. Nisrenihi means ladder. Now repeat it. Nisrenihi means ladder. Then Suchika means needle. Suchika means needle. Now repeat it. Suchika means needle. Now Japamala means rosary. Japamala means rosary. Now repeat it. Japamala means rosary. And last one, Tula means balance. Tula means balance. Repeat it. Tula means balance. So dear friends, all these words are आकारांत और इकारांत और इकारांत स्त्रीलिंग। तो ये जो वर्ड है हमने संस्कृत प्रोनाउंसिएशन के साथ उसका इंग्लिश मीनिंग भी सीखा। नाउ अभी हम चित्रपदानी थ्री देख लेते हैं। चित्रपदानी थ्री में जो भी वर्ड पिक्चर्स दिए गए हैं वो सारे पिक्चर्स न्यूटर जेंडर के हैं, यानी कि नपुंसकलिंग के हैं। और वो कौन सा होगा जिसका एंड अ से होता है, जो वर्ड जो लेटर है वो अ से एंड होता है, तो उसको बोलते हैं न्यूटर जेंडर एंडिंग इन अ, यानी कि अकारांत नपुंसकलिंग। ओके, तो इसकी भी हम प्रैक्टिस करते हैं। मैं पहले बोलूँगी, फिर बाद में मैं आपको बोलूँगी रिपीट इट, तब आपको मेरे साथ उसको रिपीट करना है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। युतकम मीन्स शॉर्ट. युतकम मीन्स शॉर्ट. रिपीट इट. युतकम मीन्स शॉर्ट. देन उपनेत्रम मीन्स स्पेक्टेकल. उपनेत्रम मीन्स स्पेक्टेकल. रिपीट इट. उपनेत्रम मीन्स स्पेक्टेकल्स. देन कंकतम मीन्स कॉम्ब. कंकतम मीन्स कॉम्ब. रिपीट इट. कंकतम मीन्स कॉम्ब. Then अर्गलम means stopper. अर्गलम means stopper.
Repeat it. Argalam means stopper. Then paranam means leaf. Paranam means leaf. Repeat it. Paranam means leaf. Then vyajanam means fan. Vyajanam means fan. Now repeat it. Vyajanam means fan. Now amrafalam means mango. Amrafalam means mango. Now repeat it. Amrafalam means mango. Then gruham means house. Gruham means house. Repeat it. Gruham means house. Then sanganakam means computer. Sanganakam means computer. Now repeat it. Sanganakam means computer. Then dwaram means door. Dwaram means door. Repeat it. Dwaram means door. Then fenakam means soap. Fenakam means soap. Now repeat it. Fenakam means soap. Then last one. Vatayanam means window. Vatayanam means window. Repeat it. Vatayanam means window. So dear friends, these are the words that are akarant napusakling. Okay. So here you have to prepare all the picture name in Sanskrit and in English. From Chitrapadani 1 to Chitrapadani 3. यानी कि आपको 1 से लेके 3 तक आपको सारे जो pictures के name दिए गए उनका Sanskrit name आना चाहिए. साथ ही साथ उसका इंग्लिश नेम भी आपको आना चाहिए. ओके, तो ये हमारा चित्रपदानी 3 तक का अभी हो गया. ओके, तो डियर फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने कुछ चित्रपदानी 1, 2, 3 के लिए एक्स्ट्रा वर्ड्स और कुछ एक्सरसाइज जो है मैंने यहाँ पे लिखी है, जो आपको अपनी नोटबुक में लिखनी है. मैं साथ बोलूँगी, साथ साथ आपको देख देख के लिखना भी है. ठीक है, तो यहाँ पे चित्रपदानी 1 की एक्सरसाइज है. आई थिंक ये मैंने वीडियो लेक्चर में आपको बोला था लिखने के लिए. अगर किसी का रह गया है तो मैं अगेन रिपीट करती हूँ, तो आप लिख लेना. ठीक है, तो चित्रपदानी 1 के लिए मस्कुलाइन जेंडर के वर्ड्स जो है वो यहाँ पर मैंने एक्स्ट्रा वर्ड्स लिखे हैं, जैसे कि मयूर तो पिकॉक, वृषभ मीन्स बुल, राम मीन्स राम, इट इज़ अ नेम ऑफ सम एनी पर्सन, तो राम तो राम, काक मीन्स क्रो, मशक मीन्स मॉस्किटो. ओके, देन हियर आर सम एक्सरसाइज. ओके, यहाँ पे मैंने एक्सरसाइज दी है, तो उसमें आपको फिल इन द ब्लैंक्स बिलो गिवन वर्ड्स, नीचे जो वर्ड्स दिए हैं उसके नीचे जो ब्लैंक है उसके अंदर आपको संस्कृत नेम लिखना है. ओके, मैंने आपको जैसे बताया कि आपको संस्कृत भी याद रखना है, साथ साथ उसका इंग्लिश भी याद रखना है. ओके, तो अगर चेयर वर्ड दिया है तो उसका संस्कृत क्या होगा, आसंद हो. बैग दिया है तो श्यूत हो. कोट दिया है तो पर्यंक हो. आयरन दिया है तो समीकर हो. मोबाइल फ़ोन दिया है तो भ्रमण भाषा हो. ट्यूबलाइट दिया है तो दंडदीप हो. मैट दिया है तो कट हो. ग्लास दिया है तो चषक हो. बॉल दिया है तो कंदूक हो. एंड क्रो दिया है तो काक हो. ओके, तो ये हुआ हमारा चित्रपदानी 1 के लिए. ओके, नाउ चित्रपदानी 2 यानी कि इकारांत आकारांत और इकारांत स्त्रीलिंग. ओके, फेमिनाइन जेंडर एंडिंग इन आ, बड़ी ई और छोटी ई. तो नदी मीन्स रिवर, बालिका मीन्स गर्ल, शिक्षिका मीन्स टीचर, आचार्य मीन्स प्रिंसिपल, पुत्री मीन्स डॉटर. डियर फ्रेंड्स, यहाँ भी कुछ मैंने एक्सरसाइज डाली है, एक्स्ट्रा एक्सरसाइज. राइट इंग्लिश मीनिंग, यहाँ पे संस्कृत वर्ड दिया है तो आपका इंग्लिश लिखना है. ओके, तो तुला मीन्स बैलेंस, सूचिका मीन्स नीडल, वृक्ष शायिका मीन्स स्क्विरल, सम्मार्जिनी मीन्स ब्रूम, एंड पत्र पेटिका मीन्स पोस्ट बॉक्स.
ओके। नाउ अभी यहाँ पे न्यूट्रल जेंडर के वर्ड्स दिए गए हैं, वनम तो फॉरेस्ट, वृक्ष ट्री, छत्र अम्ब्रेला, धनम मनी और वी कैन से वेल्थ, कृष्ण फलकम मीन्स ब्लैक बोर्ड। ओके, नाउ सी सम एक्स्ट्रा एक्सरसाइज ऑफ चित्रपदानी थ्री। सी द पिक्चर्स एंड राइट इट्स संस्कृत नेम। जैसे मैंने आपको बताया वैसे आपको संस्कृत पिक्चर्स, जो पिक्चर्स दिए गए उसका संस्कृत नेम और उसका इंग्लिश भी आना चाहिए। तो मैंने पहले चित्रपदानी वन में इंग्लिश नाम दिया था, उसका संस्कृत नाम लिखा, फिर चित्रपदानी टू में संस्कृत दिया था तो उसका इंग्लिश लिखा, और अभी यहाँ पे पिक्चर दिया है तो आपको उसका संस्कृत लिखना है। ओके, तो पहला पिक्चर मैंगो का है तो आपको लिखना है आम्रफलम, दूसरा संतूर सोप का है तो आपको लिखना है फनकम, फिर लीफ का पिक्चर है तो आपको लिखना है पर्णम, फिर हाउस का पिक्चर है तो लिखना है गृहम, फिर कंप्यूटर का पिक्चर है तो आपको लिखना है संगणकम। ओके, समझ आ गया, गुड। नाउ और एक एक्स्ट्रा एक्सरसाइज मैंने डाली है, मिक्स एक्सरसाइज है, राइट द प्रोनाउंसिएशन ऑफ वोवेल इन द ब्लैंक्स गिवन विच इज एट द एंड ऑफ ईच वर्ड। यानी कि कौन सा वर्ड किससे एंड होता है तो वो वाला वोवेल आपको लिखना है, ताकि इससे आपको जैसे आप ये समझना सीखोगे तो आपको पता चलेगा कि ये पुरलिंग है, स्त्रीलिंग है कि नपुंसकलिंग है, और कौन सा कारांत है, अकारांत है, आकारांत है, इकारांत है कि ईकारांत है। ओके, तो जपमाला आ, ओके, आ से एंड होता है, फिर सम्मार्जिनी ई से एंड होता है, फिर है स्यूत अ से एंड होता है, देव अ से एंड होता है, अग्निपेटिका आ से एंड होता है, फिर है चषक अ से एंड होता है, और है लास्ट है पर्यंक हो, वो भी अ से एंड होता है। ओके, तो फ्रेंड्स आज के वीडियो लेक्चर में हम यहाँ तक रखेंगे, बाकी जो वर्कबुक है आपकी वो मैं आपको फिल करके होमवर्क में भेजूँगी, जो आपको अपनी वर्कबुक में लिख लेना है। और यहाँ पे वीडियो लेक्चर में मैंने जो जो हार्डवर्ड्स लिखवाए, ओके, वो आपको लिखना है, एक्स्ट्रा एक्सरसाइज एक्स्ट्रा वर्ड्स जो लिखवाए वो लिखना है, ट्रांसलेशन अगर है तो वो भी लिखना है। ओके, तो ना समझ आए तो फिर से वीडियो देखना, और ना समझ आए तो वो वहाँ पे लाइन अंडरलाइन करे और क्वेश्चन मार्क डाले, ताकि जब जूम मीटिंग हो अपनी तब हम मिलके उसका सॉल्यूशन लाए। ओके, तो थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो, बाय बाय एंड टेक केयर।